अस्सलाम वालेकुम। तो गाइस कैसे हैं आप सब लोग। तो गाइस आप देखते हैं मेरे पास गैस कंप्रेसर। आज की वाली वीडियो है वो काफ़ी मज़ेदार और यूज़फुल होने वाली है, ख़ास तौर पे उनके लिए जिनका काम सजावट करना है, सजावट के लिए उनके लिए काफ़ी ये यूज़फुल होने वाली है। तो यार आज मैं आपको गैस कंप्रेसर के बताऊँगा कि आप गैस कंप्रेसर से क्या क्या काम ले सकते हो, और जो कॉमन काम है जो ख़ासतौर पर सेलिब्रेशन के लिए और पार्टीज़ के लिए और बर्थडे वगैरह के लिए इनके रहती है, तो उसके लिए मैं आपको आज काफ़ी नॉलेज देने वाला हूँ। तो आप देखते हैं मेरे पास गैस कंप्रेसर ऐसे ही है। तो जैसा कि आपको मैं बताया हुआ है कि हमारे पास जो ये वाला इसका पॉइंट होता है, ये होता है खींचने का, ये वैक्यूम अंदर खींचता है, और ये यहाँ से हमारी निकलती है हवा, स्पीड में काफ़ी हवा निकलती है, सही है। तो आप देखते हैं जैसे कि आप अगर आप किसी भी पार्टी वगैरह में जाते हैं या किसी की बर्थडे वगैरह होती है, तो उस पर छोटी सी एक चीज़ होती है बलून, ये हर कोई लगाता है। आप अगर इनके मुंह से फैलाएंगे तो काफ़ी उसमें देर लग जाती है। तो मैं आपको इससे बलून के अंदर हवा भरना सिखाने वाला हूँ, सही है। तो मैं इसको सबसे पहले तो इसका प्लग लगा लेता हूँ, उसके बाद हम इससे टेस्ट करते हैं बलून के अंदर हवा भर के, सही है। मैंने अपनी मशीन को कर लिया ऑन, आप देखते हैं इसकी आवाज़ ये हमारी होती है, यहाँ से ये है हमारा वैक्यूम खींचते जहाँ से हमारा ये लेता है किसी चीज़ को, सही है। लेकिन आपने इस वाली चीज़ को इस्तेमाल नहीं करना, बलून वगैरह के अंदर हवा भरने के लिए आपने इस वाले हिस्से को इस्तेमाल करना है। आप देखते हैं ये स्पीड से हो रहा है ये, और इसने 2 मिनट के अंदर इसको फाड़ ही दिया क्योंकि काफ़ी छोटे बलून है। देखिए आराम से इसने भर दिया, ये ज़रा छोटे हैं तो इसलिए थोड़ा हो रहा, आप देखते हैं। तो गाइस अगर आप ऐसी वीडियोस और देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसके मतलब ये क्या कहते हैं जो हमारा गैस कंप्रेसर है इसके मतलब मैं और भी काफ़ी वीडियोस डालूँ यूज़फुल, जो आपकी डेली लाइफ में काफ़ी आपकी मदद करें, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।